हेलो माय ऑल डियर फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ डव हेयर कंडीशनर का रिव्यू। सो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, ये है डव हेयर कंडीशनर ड्राइनेस केयर डीपली नरिशमेंट। फ्रेंड्स, ये 180 ml की बॉटल है। इसे मैंने अपने लोकल से ही बाय किया है। आपको ईज़िली आपके लोकल से मिल जाएगा। इसका प्राइस है 190 रुपीज़ और 3 साल तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं। 3 साल की इसकी शेल्फ़ लाइफ है। और फ्रेंड्स, ये क्लेम क्या करता है कि ड्राइनेस केयर कंडीशनर, कि फ्रेंड्स कि आपके हेयर काफ़ी ज़्यादा डल है, फ्रीज़ी है, तो उससे ये स्मूथ बनाने में हेल्प करेगा। फ्रेंड्स, शैम्पू के बाद हमें कंडीशनिंग ज़रूर करनी चाहिए। कंडीशनिंग करने से आपके बाल काफ़ी स्मूथ एंड सिल्की होते हैं। ये कंडीशनर आपके बालों में जितनी भी टैंगल्स होगी उसे ईज़िली रिमूव करने में हेल्प करेगा। फ्रेंड्स, मैं खुद इसे यूज़ करती हूँ, मुझे इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा फ्रेंड्स, इसकी डायरेक्शंस दी गई है कि आप इसे कैसे यूज़ करें। फ्रेंड्स, कंडीशनर को आपको आपकी बालों की लेंथ पर अप्लाई करना चाहिए। आपको कंडीशनर कभी भी आपकी स्कैल्प पर अप्लाई नहीं करना चाहिए। फिर आप 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। बाद में अपने बालों को अच्छे से वॉश कर लें। तो फ्रेंड्स, आप इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं। ये काफ़ी ट्रैवल फ्रेंडली प्रोडक्ट है। ये कुछ इस तरीके से ओपन होता है। फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल हैं। इसके 4 रुपीज़ के सैशे भी अवेलेबल हैं मार्केट में। आप चाहें तो वो भी ट्राई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।